और उसने तुरंत लोगों को क्रिस के घर में घुसने के लिए भेज दिया। राक्षस ने क्रिस की पत्नी प्रिया को घायल कर दिया और क्रिस के पिता को पकड़ने की कोशिश की। सौभाग्य से क्रिस समय पर पहुंचा और 3 राक्षसों का सामना करते समय घबराया नहीं, लेकिन उसने उम्मीद नहीं की थी कि शेप शिफ्टर उसके करीब आ जाएगा। लंबी जीभ वाले राक्षस ने अचानक हमला किया, लेकिन क्रिस ने उसे पकड़ लिया और घुमाकर 3000 मील दूर फेंक दिया। इस आदमी को इतना बहादुर देखकर दोनों राक्षसों ने जल्दबाजी में हमला करने की हिम्मत नहीं की। उसने प्रिया को अस्पताल भेजा। जब वह डॉक्टर के साथ स्थिति को समझ रहा था तो शेप शिफ्टर वार्ड में घुस गया और प्रिया की शक्ल में बदल गया। असली प्रिया को काल ने कैद कर लिया था, लेकिन बाद की बातचीत में रूपांतरित लड़की को क्रिस से प्यार हो गया और उसने अपनी पहचान उजागर करने की पहल की। दूसरी ओर क्रिस ने अपने पिता को पकड़ने के लिए किसी को भेजा। जब उसने काल को देखा तो उसे एहसास हुआ कि यह कई साल पहले उसके डीएनए का उपयोग करके किसी अन्य वैज्ञानिक द्वारा किया गया एक बदलाव था।